अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद करती हूँ कि आप सब कैसे होंगे। मैं आज आप लोगों के लिए खांसी और गले में तकलीफ के लिए एक आसान सी रेमेडी लेकर आई हूँ। उम्मीद करती हूँ मेरी बाकी रेमेडीज़ की तरह ये रेमेडी भी आप लोगों को पसंद आएगी। चलिए देखते हैं कि आज की इस रेमेडी के लिए हमें किन इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत पड़ती है। आज की रेमेडी के लिए हमें चाहिए शहद और अदरक। आपने करना कुछ इस तरह से है कि आपने 1 चमचा शहद ले लेना है, उसके अंदर आपने 1 इंच अदरक का टुकड़ा लेकर उसको कुचलकर आपने उसका रस निकाल लेना है और उस रस को आपने 1 चमचा शहद के अंदर शामिल करके मिक्स कर लेना है और इसको रात को सोते टाइम आपने खाना है। जब आप ये शहद और अदरक का पेस्ट आप जो बनाएंगे वो पिएंगे, बाद आपने पानी नहीं पीना है। आप ऐसे ही सो जाइए और उससे देखिएगा आपका गला भी साफ़ होगा। अगर आपके खांसी की वजह से या नज़ला ज़ुकाम की वजह से आपके गले में तकलीफ है तो वो भी दूर हो जाएगी इंशाल्लाह। उम्मीद करती हूँ कि मेरी आज की रेमेडी आप लोगों को पसंद आई होगी। मेरी इसी तरह की आसान सी रेमेडीज़ को हासिल करने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मेरी वीडियोज़ को लाइक और शेयर कीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।